विश्वसाई। ओम साई नाथ जय श्री साई नाथ जय। The recital of Sacharitra on Thursdays between 6 and 6:30 in the evening. Shubham bhavatu. गणानांत्वा गणपतिगुं हवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पत आरश्रृण्वन्नोतिभिस्सेदसादनम् प्रणो देवी सरस्वती बाजेभिर्वाजिनीवती धीनामभित्रियवतु श्रीमहागणाधिपतये नमः श्रीमहासरस्वत्यै नमः श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ॐ साई राम। I'm Ashok Vyas and you're watching Shirdi Sai Vishwa Sai. So let us begin today's program by listening to Sanskrit brother Srinath and Mahadevaji and some uplifting Sanskrit words. न कर्मणा न प्रजया धनेन त्यागेनैके अमृतत्वमानशुः परेण नागं निहितं गुहायां विभ्राजते तद्यतयो विशन्ति वेदान्तविज्ञानसुनिश्चितार्थाः सन्न्यासयोगाद्यतयः शुद्धसत्त्वाः ते ब्रह्मलोके तु परान्तकाले परामृतात् परिमुच्यन्ति सर्वे दह्रं विपापं परमेश्मभूतं यत्पुण्डरीकं पुरमध्यसग्रस्थम् तत्रापि दह्रं गगनं विशोकस्तस्मिन् यदन्तस्तदुपासितव्यम् यो वेदादौ स्वरः प्रोक्तो वेदान्ते च प्रतिष्ठितः तस्य प्रकृतिलीनस्य यः परः स महेश्वरः। There is so much to celebrate, so much to learn in our lives that sometimes when we look at all that, the richness of this creation has to offer, we cannot actually embrace all of it. Ye dina nadha sai ram krishna bajo murali govinda bajo krishna bajo krishna bajo murali govinda bajo krishna bajo krishna bajo murali govinda bajo radhe govinda bajo radhe gopal bajo radhe govinda bajo radhe gopal bajo krishna bajo krishna bajo murali govinda bajo krishna bajo krishna bajo murali govinda bajo giridari shyam bajo radhe govinda bajo giridari shyam bajo radhe govinda bajo radhe govinda bajo radhe govinda bajo giridari shyam bajo radhe govinda bajo radhe govinda bajo radhe govinda bajo madhuvan sanchari sai gopal bajo मधुवन संचारी साई गोपाल भजो मधुवन संचारी साई गोपाल भजो मधुवन संचारी साई गोपाल भजो कृष्ण भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो कृष्ण भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो कृष्ण भजो मुरली
गोविंद भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो गिरिधारी श्याम भजो राधे गोविंद भजो गिरिधारी श्याम भजो राधे गोविंद भजो राधे गोविंद भजो मधुवन संचारी साई गोपाल भजो मधुवन संचारी साई गोपाल भजो मधुवन संचारी साई गोपाल भजो कृष्ण भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो कृष्ण भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो गोविंद भजो राधे गोपाल भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो कृष्ण भजो मुरली गोविंद भजो And so there is a need of the sense of balance, an understanding of the proportion, and a way to arrive at evenness of mind. I asked him in Atlanta, seeing one paper on the wall, what is that, something is written, what is that? If you look to me, I look to you. Shirdi Sai Temple. Mandekar Petadu. Don't put. If you look to me, I look to you. No, Shirdi Sai did not tell like that. If Shirdi Sai told like that, there is no difference from him and politician. No. He is always looking at us. Listen to me carefully. Sainath is always looking at us. But we are not looking at him. We are looking at our children, our wife, our properties, income tax assessments, etc., etc. Lord Krishna mentioned that samaha shatraucha mitraicha tathamana apamanayo shitoshna sukha dukheshu samaha sanga vivarjite vivarjita. That was a reference of the kind of devotees that is dear to him. And he underlined the importance of evenness of mind. 90%, 99% of the intellectuals, they have little ego. Immediately Baba is telling, we have to reach Guru, we have to do service to Guru, we have to surrender to the Guru, we have to surrender, and we must be ever ready to receive the answers from him, and we have to question him politely, not to test him, not to taste him. You must have trust. You should not try to test. We should not try to test Guru, taste Guru. We must have trust Guru. Then, Baba, can you tell the meaning so cleverly? Then he is telling, the person who declared Gita, is he unable to give the meaning? You understand? I am the person who declared Gita, who told Gita to Arjuna in Dwapara Yuga. I am the same. I am Sri Krishna. So I know A to Z, every sloka and meaning of the sloka also. So you need not worry. So if we approach the elders, Guru, we should not try to test them or taste them. We have to taste afterwards, surrendering to his lotus feet. And another thing also, politics and politics should not enter in front of the Guru or spirituality. Only politeness. Politeness, and you must surrender to the lotus feet of Guru, and you must be ever ready, just like Arjuna,
You must be ever ready to receive answer and to receive the blessing from the Guru. He is always ready to give us blessings. And the way to arrive at the evenness of mind is to connect ourselves with that which helps us in taking our mind to a beautiful stillness. And Vedic chanting always, always helps us in reaching to the sublime, sensitive, beautiful side of our being. Om. गणपतिगुं हवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पत आनश्रुण्वन्नोतिभिः सीदसादनम् प्रणो देवी सरस्वती वाजेभिर्वाजिनीवती धीनामभिक्त्रियवतु श्री महागणाधिपतये नमः श्री महासरस्वत्यै नमः श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ॐ ॐ मेदिनी देवी वसुंधरा स्याद्वसुधा देवी वासवी ब्रह्मवर्चसः पितॄणां श्रोत्रं चक्षुर्मनः देवी हिरण्यगर्भिणी देवी प्रसोदरी सदने सत्यायने सीता समुद्रवती सावित्री आनो देवी मह्यंगी महोधरणि महोद्यतिष्ठतु श्रृंगे श्रृंगे यज्ञे यज्ञे विभीषणी इंद्रपुत्री व्यापिनी सरसिज इहा वायुमती जलशयनी स्वयंधाराजा सत्यंतो परिमेदिनी सोपरिधत्तंगाया विष्णुपत्नी महीं देवीं माधवीं माधवप्रियां लक्ष्मी प्रियसखीं देवीं नमाम्यच्युत वल्लभाम् ॐ धनुर्धराय विद्महे सर्वसिद्ध्यै च धीमहि तन्नो धराः प्रचोदयात् इक्षुशालियवसस्य फलाढ्ये पारिजातदर्शोभितमूले स्वर्णरत्नमणिमण्डपमध्ये चिन्तयेत् सकललोकधरित्रीं श्यामां विचित्रां नवरत्नभूषितां चतुर्भुजां तुङ्गपयोधरान्वितां इन्दीवराक्षीं नवशालिमञ्जरीं शुकन्दधानां शरणं भजामहे ॐ सक्तुमिवतित पुना पुनन्तो यत्र धीरा मनसा वाचमक्रता अत्रा सखा यः सक्षानि जानते भद्रैषान् लक्ष्मीर्निहिताधिवाचि प्रणो देवी सरस्वती वाजेभिर्वाजिनीवती धीनामभिक्त्रियवतु गौरीमिमायसलिलानि दक्षत्येकपदी द्विपदी सा चतुष्पदी अष्टापदी नवपदी बभूवुषी सहस्राक्षरा परमे व्योमन् ॐ शान्ति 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 डिवाइन ग्लोरी व्हेन समवन सिंग्स विद total absorption, it creates something beautiful for us. Pavana mulakilla pavana mayamu adivo adivo Oh
పదివేల శేషుల పడగల మాయమో అదివో అల్లదివో శ్రీహరివాసమో అది వెంకటాచల మఖిలోనతమో అదివో బ్రహ్మాదుల కపురూపమో అదివో నిత్య నివాసమఖిల మునులకు అది చూడు అది మ్రోక్కు ఆనందమయమో అదివో అల్లదివో శ్రీహరివాసమో పదివేల శేషుల పడగల మయమో అదివో అల్లదివో శ్రీహరివాసమో కైవల్య పదము వెంకటనగమదివో శ్రీ వెంకటాపతికి సిరులైనవి భావింప సకల సంపద రూపమదివో భావింప సకల సంపద రూపమదివో పదివేల శేషుల పడగల మయమో అదివో అల్లదివో శ్రీహరివాసమో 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 అదివో According to Dr. Noori Dattatreya, when science and medicine stops, spirituality starts. Journey of 10 years, lots of events, a lot of happy moments. And one thing in your presence and near Baba I want to recollect is, in addition to Baba's grace, this place has offered beautiful relationships for many devotees. As devotee, they come here, they participate in various activities, and that results into forming bonds, which are beautiful, and that itself is a kind of strength. Now, in your case, your continued relationship with Baba, along with the growth of the temple, there must have been certain moments which stands out in your memory as you look back this journey of 10 years. Anything in particular about your communication with Baba and evolution of this temple? Yeah, there are so many experiences you can narrate. They are personal, but I, with his permission, I will share a couple of them. There's so many devotees come here for the education of their children, for the marriage of their children. And what he does is, if someone comes here, education of their children, who may not be getting a college seat or a medical school seat, and they are very big devotees of Baba. I know that, and he, you know, they come here every day. And when they are in a kind of low mood because the girl or boy is not getting seat anywhere, so he puts into my mind, take that boy or a girl into your fold. Take them, let them spend time with you in your hospital, under you. So I tell them, come and work for me for 3 months, do some elective or rotation.
Then I give them a letter and they get the seats, medical school seat. This example, this happens to so many people. And then I look back, I say, it's not me. He's because I happen to be, I'm very lucky to be close to him. He makes use of me as an instrument to help his children. That one has to observe. The more devotion you show, the more closer you go. It's not only he is blessing you, you have his grace, but there are so many ways he will use your talents to help his children. That comes to me very clearly. A sick patient comes, someone in need comes to me through him, you know, someone through calling me through some other connection. Then I know he's sending that one. He's sending that person to get the help from me because he is showering his grace to me. हर सप्ताह हम पाठ करते हैं श्री साई सच्चरित्र का. साई बाबा के चरित्र का गुणगान करने की सामर्थ्य किस में है ये कहना मुश्किल है. जिनकी कृपा से साई चरित्र हमारे लिए उपलब्ध हुआ उनका भी ये मानना था कि वो ऐसी पात्रता नहीं रखते हैं कि शिरडी बाबा के जीवन का गुणगान कर सकें. उन पर बाबा की कृपा से ये आश्वस्ति उनमें जागृत हुई कि सारा कार्य बाबा ही करवा रहे हैं. वो आश्वस्ति की कार्य करने वाला वो है, मैं निमित्त मात्र हूँ. हमारे जीवन में भी आए श्रीमती राधाबाई देशमुख. एक समय एक वृद्धा श्रीमती राधाबाई, जो खाशाबा देशमुख की माँ थी, बाबा की कीर्ति सुनकर संगमनेर के लोगों के साथ शिरडी आईं. बाबा के श्री दर्शन कर उन्हें अत्यंत प्रसन्नता हुई. श्री साई चरणों में उनकी अटल श्रद्धा थी, इसलिए उन्होंने ये निश्चय किया कि जैसे भी हो बाबा को अपना गुरु बना उनसे उपदेश ग्रहण किया जाए. आमरण अनशन का दृढ़ निश्चय कर अपने विश्राम गृह में आकर उन्होंने अन्न जल त्याग दिया और इस प्रकार 3 दिन व्यतीत हो गए. मैं इस वृद्धा की अग्नि परीक्षा से बिल्कुल भयभीत हो गया और बाबा से प्रार्थना करने लगा कि देवा, आपने अब ये क्या करना प्रारंभ कर दिया है? ऐसे कितने लोगों को आप यहाँ आकर्षित किया करते हैं? आप उस वृद्ध महिला से पूर्ण परिचित ही हैं जो हठपूर्वक आप पर अवलंबित हैं. यदि आपने कृपा दृष्टि कर उससे उपदेश न दिया और यदि दुर्भाग्यवश उससे कुछ हो गया तो लोग व्यर्थ ही आपको दोषी ठहराएंगे और कहेंगे कि बाबा से उपदेश प्राप्त न होने की वजह से उसकी मृत्यु हो गई है. इसलिए अब दया कर उसे आशीष और उपदेश दीजिए. वृद्धा का ऐसा दृढ़ निश्चय देखकर बाबा ने उसे अपने पास बुलाया और मधुर उपदेश देकर उसकी मनोवृत्ति परिवर्तित कर कहा कि हे माता, क्यों व्यर्थ ही तुम यातना सहकर मृत्यु का आलिंगन करना चाहती हो? तुम मेरी माँ और मैं तुम्हारा बेटा, तुम मुझ पर दया करो और जो कुछ मैं कहूँ उसे ध्यान पूर्वक सुनो. मैं अपनी स्वयं की कथा तुमसे कहता हूँ और यदि तुम उसे ध्यानपूर्वक श्रवण करोगी तो तुम्हें अवश्य परम शांति प्राप्त होगी. मेरे एक गुरु जो बड़े सिद्ध पुरुष थे, मुझ पर बड़े दयालु थे. दीर्घ काल तक मैं उनकी सेवा करता रहा, फिर भी उन्होंने मेरे कानों में कोई मंत्र न फूंका. मैं उनसे कभी अलग होना भी नहीं चाहता था. मेरी प्रबल उत्कंठा थी कि उनकी सेवा कर जिस प्रकार भी संभव हो मंत्र प्राप्त करूं, परंतु उनकी रीति तो न्यारी ही थी. उन्होंने पहले मेरा मुंडन कर मुझसे 2 पैसे दक्षिणा में मांगे, जो मैंने तुरंत ही दे दिए. यदि तुम प्रश्न करो कि मेरे गुरु जब पूर्ण निष्काम थे तो उन्हें पैसे मांगना क्या शोभनीय था और फिर उन्हें विरक्त भी कैसे कहा जा सकता है?
तो इसका केवल ये उत्तर है कि वे कंचन को ठुकराया करते थे, क्योंकि उन्हें उनकी स्वप्न में भी आवश्यकता न थी। उन दो पैसों का अर्थ था दृढ़ निष्ठा और धैर्य। जब मैंने ये दोनों वस्तुएं उन्हें अर्पित कर दी तो वे अत्यंत प्रसन्न हो गए। मैंने 12 वर्ष तक उनके श्री चरणों की सेवा में ही व्यतीत किए। उन्होंने ही मेरा भरण पोषण किया, अतः मुझे भोजन और वस्त्रों का कोई अभाव न था। वे प्रेम की मूर्ति थे, अथवा यों कहो कि वे प्रेम के साक्षात अवतार थे। मैं उनका वर्णन ही कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि उनका तो मुझ पर अधिक स्नेह था, और उनके समान कोई बिरला ही गुरु मिलेगा। जब मैं उनकी ओर निहारता तो मुझे ऐसा प्रतीत होता कि वे गंभीर मुद्रा में ध्यान मग्न हैं, और तब हम दोनों आनंदित हो जाते थे। आठों प्रहर मैं एक टक उनके ही श्रीमुख की ओर निहारा करता था। मैं भूख और प्यास की सुधबुद खो बैठा। उनके दर्शनों के बिना मैं अशांत हो उठता। गुरु सेवा की चिंता के अतिरिक्त मेरे लिए और कोई चिंतनीय विषय या पदार्थ नहीं था। मुझे तो सदैव उन्हीं का ध्यान रहता था, अतः मेरा मन उनके चरण कमलों में लीन हो गया। ये हुई एक पैसे की दक्षिणा। धैर्य है दूसरा पैसा। मैं धैर्यपूर्वक बहुत काल तक प्रतीक्षा कर गुरु सेवा करता रहा। यही धैर्य तुम्हें भी भवसागर से पार उतार देगा। शिरडी बाबा ने अपने जीवन में कई बार प्राकृतिक तत्वों के साथ उनका कैसा तादात्म्य है इसका परिचय भी हमें दिया। बात चाहे किसी स्थान पर लगी हुई अग्नि की लपलपाती लपटों की रही हो या फिर तेज बरसात की रही हो, आसपास जो भक्त समूह थे उन्हें ये प्रमाण मिला कि बाबा का इन पांचों तत्वों के साथ एक विशेष संबंध है। वो इन तत्वों के होते हुए भी इनसे परे थे, ऐसे प्रमाण भक्तों को मिले। और बाबा का हमारे साथ आज संवाद करना या बाबा के स्वरूप को अपने साथ रखते हुए मेरा और आपका इस तरह से इस संवाद सेतु को स्थापित करना, यह भी इस बात का कहीं ना कहीं हमें प्रमाण देता है कि हम जिस सत्ता की बात कर रहे हैं वो सिर्फ उस देह रूप तक या उस कालखंड विशेष तक सीमित नहीं रही थी। इसी तरह से आंतरिक समृद्धि की तरफ बढ़ने का विनम्र प्रयास करते हुए अगले सप्ताह शिरडी साई विश्व साई कार्यक्रम में फिर आपके साथ होंगे। डू जॉइन अस। दिस इज अशोक व्यास थैंकिंग ऑल ऑफ यू एंड सेइंग साई राम। नमः सोमाय च रुद्राय च नमस्ताम्राय चारुणाय च नमः शङ्गाय च पशुपतये च नमः उग्राय च भीमाय च नमो अग्रे वधाय च नमो हन्त्रे जहनीयसे च नमो वृक्षेभ्यो हरिकेशेभ्यो नमस्ताराय नमः शम्भवे च नमः शङ्कराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च निरञ्जनी सद्गुरुस्वामी।